Hey guys, welcome back to my YouTube channel, Vionet Health. दोस्तों बदलते मौसम की शुरुआत हो चुकी है और इस मौसम में आपको कई सब्जियां बाजार में देखने को मिलेंगी। इस मौसम में हरी सब्जियों को बेहद ही फायदेमंद माना जाता है, लेकिन आपको बता दें हरी सब्जियों के अलावा कुछ और भी ऐसी सब्जियां हैं जिनके फायदे जानकर आप हैरान हो जाएंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी मूली के फायदों के बारे में। जी हाँ, इस मौसम में मूली की भुजिया, मूली के परांठे या फिर सब्जी बेहद ही पसंद की जाती है। मूली एक ऐसी सब्जी है जो कि इम्यूनिटी को बढ़ाने का भी काम करती है। तो आइए जानते हैं मूली के लाभ के बारे में। नंबर एक, दोस्तों यदि रोजाना मूली खाएं तो आपकी इम्यूनिटी काफी मजबूत होगी और आप इस मौसम में कई बीमारियों से बच सकेंगे। नंबर दो, मूली खाने से दिल से जुड़ी बीमारियों का भी खतरा दूर हो जाता है, क्योंकि मूली में ऐसे कई सारे तत्व पाए जाते हैं जो कि दिल की बीमारी के स्तर को कम करने का काम करते हैं। नंबर तीन, दोस्तों इस मौसम में मूली खाने से पाचन तंत्र भी मजबूत रहता है और खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो जाता है। नंबर चार, दोस्तों यदि आपके घर में कोई डायबिटीज का मरीज है तो उसके लिए मूली का सेवन काफी अच्छा माना जाता है। मूली खाने से ब्लड शुगर की मात्रा काफी हद तक कम होती है, लेकिन हाई ब्लड शुगर वालों को मूली का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसे में एक बार आप अपने डॉक्टर की सलाह जरूर ले लें कि आप हाई ब्लड शुगर में मूली खा सकते हैं या फिर नहीं। नंबर पाँच, दोस्तों यदि आप शारीरिक रूप से थका हुआ महसूस करते हैं तो मूली का रस पिएं। मूली के रस को गर्म कर उसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर गरारे करने से भी आपको फायदा मिलेगा। नंबर छह, दोस्तों अगर आपके दांत पीले हो चुके हैं तो मूली के छोटे छोटे टुकड़ों को आप उस पर नींबू लगाकर अपने दांतों पर घिसें। ऐसा करने से आपके दांतों से पीलापन दूर हो जाएगा। नंबर सात, दोस्तों मूली का नियमित रूप से सेवन करने से किडनी और लीवर स्वस्थ रहते हैं, साथ ही इसे खाने से भूख भी बढ़ती है, इसलिए आप इसका सेवन जरूर करें। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।